हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश विद सुनीता मैम। और आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ इंग्लिश की ओपन स्काईज की बुक का चैप्टर 14 और टॉपिक नेम है साउंड्स ऑफ ट्रीज एंड प्लांट्स। आप सभी को प्लांट्स और ट्रीज के बारे में पता है। आप सभी जानते हैं कि ट्रीज और प्लांट्स होते हैं वो हम लोगों के लिए कितना बेनिफिशियल होते हैं, कितने हमारी लाइफ में उनकी कितनी इम्पोर्टेंस है। बिना ट्रीज और प्लांट्स के हम इस अर्थ का या हमारी लाइफ का हमको इमेजिन भी नहीं कर सकते हैं। वो किस किस तरीके से हमारी लाइफ में एक अहम रोल अदा करते हैं। लेकिन आपको कभी आपने ये भी सुना है कि जो ट्रीज और प्लांट्स होते हैं वो साउंड भी करते हैं, उनकी अपनी साउंड होती है जिसे हम समझ नहीं पाते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे ऑथर है पैट्रिसिया, उसने इस साउंड को पहचाना है, उसने इस साउंड को सुना है, उसने इसे फील किया है, रियलाइज किया है और वही अपनी स्टोरी यहाँ पे वो बता रही है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम वार्म योर सेल्फ अप के बारे में पढ़ते हैं। हम इसे रीड करें उससे पहले आप चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और मुझे मोटिवेशन करने के लिए मुझे आगे जरूर बढ़ाएं। तो या हम चलते हैं आगे। मोस्ट ऑफ अस बिलीव दैट प्लांट्स एंड ट्रीज कैन नॉट मेक एनी साउंड। मोस्ट ऑफ अस बिलीव, हम में से कुछ लोग ये बिलीव करते हैं, कुछ लोगों का ये विश्वास है कि जो प्लांट्स और ट्रीज होते हैं वो किसी प्रकार की कोई वॉइस नहीं करती है, कोई साउंड नहीं कर सकते हैं। ऑल्दो दे आर लिविंग थिंग्स एंड कैन नेवर फील लाइक ह्यूमन बींग्स। और यद्यपि वे सभी जो लिविंग थिंग्स हैं, जो जिंदा चीजें हैं, जो ब्रीथ करती हैं, कैन नेवर फील लाइक ह्यूमन बींग्स, वो ह्यूमन बींग जो मानव होते हैं, ह्यूमन बींग्स होते हैं, उनकी तरह वो फील कर सकते हैं। तो यहाँ पे कहने का सीधा सा अर्थ यही है कि फील वो करते हैं जो जिंदा होते हैं, जो लिविंग थिंग्स होते हैं, जो सांस लेते हैं। बट दे आर डिवॉइड ऑफ द क्वालिटी ऑफ एक्सप्रेशन। और वे लोग अपने आप में उसकी उनकी जो क्वालिटी होती है वो डिवॉइड हो जाती है, वो खालीपन सा हो जाता है। वो एक्सप्रेशन और उसकी जो भावनाएं होती हैं, उनका जो एक्सप्रेशन होता है। इन द पैसेज बिलो, नीचे हम पैसेज में यू विल रीड दैट ट्रीज ऑल्सो कैन मेक साउंड एज द ऑथर पैट्रिसिया टी एज एक्सपीरियंस्ड। और हम यहाँ पे यही पढ़ेंगे कि जो पेड़ हैं वो साउंड को कि किस तरह से अपने साउंड वो करते हैं, हमें उनको किस तरह से फील करते हैं, बल्कि हमें पता नहीं रहता है। लेकिन इसको जो अपने जो ऑथर है उसने इसको एक्सपीरियंस किया है, उसने इसको अनुभव किया है और यही अनुभव वो यहाँ पे हमारे साथ साझा करती हैं। We had a drought over a number of years in the southern region of Zimbabwe। हम यहाँ पे जो स्टोरी पढ़ रहे हैं वो यहाँ पे जिसकी जो राइटर है वो कहती हैं कि हमने काफ़ी सालों तक, नंबर ऑफ ईयर से सूखा सहा है। हमारे आसपास का जो पार्ट था, जो लैंड था, जो भूभाग था, वो सूखे से गुजर रहा था। और ये जो स्टोरी है वो है जिम्बाब्वे के का कोई साउथर्न रीजन है, कोई जिम्बाब्वे का साउथर्न प्रदेश है, वहाँ से रिलेटिव है। वेयर आई लिव्ड, जहाँ मैं रहती थी। दिस पर्टिकुलर इंसिडेंट हैपेंड इन द 1919। और ये जो घटना है, पर्टिकुलर जो इंसिडेंट हुआ था मेरे साथ, ये 1990 की बात है। वो अपनी इस ईयर की बात है जो उसके साथ, राइटर के साथ ये एक्सपीरियंस हुआ था। आई एम नॉट श्योर एग्जैक्टली, मैं बिल्कुल भी श्योर नहीं थी विच ईयर इट वॉज एक्सपेक्ट टू से, बिकॉज ऑफ द लेक ऑफ एनुअल रेन्स एंड ए ड्राइड अप बोर होल। और उस साल बिल्कुल भी श्योर नहीं थी विच ईयर, कि इस साल इट वॉज एक्सपेक्टेड, कि उस एक्सपेक्ट ये कहते हुए एक्सपेक्ट मतलब उसकी जो आशा थी कि बिकॉज ऑफ लेक ऑफ एनुअल रेन्स, कि हम जो एनुअल रेन्स होती है, जो ईयरली जो बारिश होती है, उसकी कमी के कारण, एंड द ड्राइड अप बोर होल, और जो बोर थे, जो कुएं थे, वो भी सूख गए थे बारिश की कमी के कारण। आवर वंस ब्यूटीफुल लस गार्डन लुक्ड लाइक ए डेजर्ट।
और हमारे जो सुंदर सुंदर से जो हरे भरे गार्डन थे वो भी किसकी तरह दिखाई दे रहे थे, रेगिस्तान की तरह दिखाई दे रहे थे, डेजर्ट की तरह दिखाई दे रहे थे। तो बिना बारिश के तो लेक ऑफ द रेन्स के तो ऐसा ही होता है कि जो हरी भरी चीज़ें हैं वो भी सूख जाती हैं। During this time, at the beginning of the rainy season, we received the first rains of the season one evening. During this time of the beginning of the rainy season, जो ये उस समय के दौरान की बात है जब रेनी सीजन की शुरुआत हुई थी, उसकी बिगनिंग हुई थी। वी रिसीव द फर्स्ट रेन, और हमने पहली रेन प्राप्त की थी, यानी सबसे पहली जो रेन हुई थी ऑफ द सीजन वन इवनिंग, इस सीजन की एक शाम को सबसे पहली जो रेन हुई थी, विच लास्टेड पॉसिबली एन आवर, और वो मुश्किल से 1 घंटे की थी। लास्ट एंड पॉसिबल यानी 1 घंटे तक वो बारिश हुई थी। द फॉलोइंग मॉर्निंग बीइंग संडे, तो अगले सुबह जो संडे था, आई वॉक वेरी अर्ली एट अप्रोक्सीमेटली 5:30 AM, तो बहुत जल्दी वो जग गई थी या वॉक हो गई थी, एंड लगभग 5:30 का समय हो रहा था, नहीं सुबह के 5:30 हो रही थी। एंड मेड माई वे ऑन ए कॉन्क्रीट स्लैब्ड पाथवे इनटू द गार्डन, और जो उनका जो रास्ता था कॉन्क्रीट से बना हुआ था, वहाँ पर उसके गार्डन के अंदर जब वो जाती है तो उसके पाथ पे जो गार्डन वाला जो रास्ता है वहाँ पे बारिश की कुछ बूंदे गिर रही थी, स्लैब्ड हो रहा था, जैसे कोई लार टपका रहा हो, जैसे कोई लार टपका रहा हो, इस तरह से उसके गार्डन के रास्ते में इस तरह से हो रहा था। ऑलमोस्ट होपिंग टू सी एंड ओवरनाइट ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ लस ग्रीन लॉन्स एंड ट्रीज कवर्ड इन लस ग्रीन लीव्स, और इस आशा से वो देखने जाती है कि पूरी रात भर जो ट्रांसफॉर्म हुआ था, यानी कि जो ग्रीन उनके जो गार्डन था और जो लॉन्स था जहाँ पे पेड़ थे, उनको रात भरी वो जो पानी उनको मिला, जिसकी वजह से वो किसमें चेंज हो गई, वो सूखा जो गार्डन था वो हरे भरे पेड़ पौधों में चेंज हो गया, उन्हें रात भर पानी मिला। द सन हैड नॉट क्वाइट रीजन अबाउट द होरिजन, और अभी तक जो सन था, जो सूर्य था, बिल्कुल सीधी रेखा में अभी तक ऊपर नहीं आया था, होरिजन में नहीं आया था। Although it was daylight and there was a fresh cool feel about the air, और अभी भी वह हल्की हल्की सुबह हुई थी, डे लाइट, हल्की, इतना सूरज नहीं निकला था, मतलब हल्की हल्की, जैसे सुबह का जो मौसम होता है, सुबह की जो हल्का हल्का जो हमें आसपास का दिखाई देता है वो दिखाई देने लग गया था, और वो एयर के अंदर फ्रेश फील कर रही थी, अच्छा फील कर रही थी, ठंडक महसूस कर रही थी। आई सेट ऑन ए कॉन्क्रीट बेंच, उस कॉन्क्रीट बेंच यानी भौतिक जो बेंच, कॉन्क्रीट में होता है भौतिक चीज़ों से जो चीज़ें बनी हुई होती हैं, उसके ऊपर वो बैठ गई। अंडर एन एवरग्रीन ट्री इन द गार्डन के नीचे कोई एक पेड़ था, जो हरा भरा पेड़ था, उसके नीचे वो बेंच रखी हुई थी, वहाँ पे वो बैठ गई। एंड वॉज surviving in the garden when I became aware of the strange high pitches tweeting sound excitement all round me to a point that my bodily hair stood on end। फिर क्या होता है, वहाँ पे जो गार्डन था वो सर्वाइविंग हो चुका था, क्योंकि सूखा था, बारिश हुई थी रात को लगभग 1 घंटे तक, तो उसकी वजह से वो गार्डन जिंदा दिल हो चुका था। और वहाँ पे उसने उस अजीब सी उबड़ खाबड़ कॉन्शियसनेस को फील किया, उस चेतना को उसने फील किया। एंड ट्विटलिंग साउंड ऑफ एक्साइटमेंट, और जो वहाँ पे जो पक्षियों की जो आवाज़ आ रही थी, चर्प की जो आवाज़ आ रही थी, उसको एक्साइटमेंट के साथ, काफ़ी उत्तेजना के साथ जो मेरी चारों तरफ वो गूंज रही थी। टू वो पॉइंट, तो एक उसकी वो पॉइंट आउट करते हुए कहती है दैट माई बॉडी, जिसकी वजह से मेरे बॉडी के ऊपर जो हेयर हैं वो अंत तक खड़े रहे, यानी कि उनकी आवाज़ सुन के जो ट्यूटलिंग की आवाज़ आ रही थी, पक्षियों की जो आवाज़ आ रही थी, और ठंडी ठंडी हवा चल रही थी, काफ़ी अच्छा मौसम मुझे लग रहा था। और सुबह का तो वैसे ही फ्रेश एनवायरनमेंट होता है, देखो एक बस जल्दी आप उठ के देखा करो, अर्ली मॉर्निंग कितना अच्छा फील होता है। तो इसी अपने आसपास का जो इसके साथ हैपनिंग हुआ था, जो हैपेंड हुआ था, उसको वो यहाँ पे रियलाइज करते हुए हमसे साझा करती है अपने फीलिंग्स को। द साउंड वॉज
one of millions of tiny particles or entities communication excitedly among themselves. एंड वहाँ पे जो मिलियंस जो छोटे छोटे जो जानवर थे या फिर छोटे छोटे जो चीज़ें जो वेयर फील्स हो रही थी वो मिलियंस के साउंड में आ रहे थे, और इंटाइटीज यानी रियलिटी जो ऐसा लग रहा था मानो ये वास्तविक कम्युनिकेशन हो रहा हो, कम्युनिकेशन आपस में जो संपर्क होता है, एक्साइटेडली अमंग देमसेल्व्स, और एक्साइटेड के साथ वो आपस में एक दूसरे के साथ ऐसा कम्युनिकेशन कर भी रहे थे. I looked around me to the ascertain what was causing this vibrational delightful sound, and then realized the sound came from the trees, the leaves, the branches and other plants in the garden. और फिर उसके बाद उसने जब अपने चारों तरफ देखा, ये पता लगाने के लिए, ascertain होता है पता लगाना, कि ये इसका क्या कारण है, ये जो वाइब्रेट जैसी आवाज आ रही है, वाइब्रेशन हो रहा है, यानी आपस में संपर्क कन्वर्सेशन कर रहे हैं, और एक डिलाइटफुल अच्छी सी जो साउंड आ रही है, जो उसने इसको महसूस किया है, रियलाइज किया है, ये कहाँ से आ रही है, केम फ्रॉम, ये कहाँ से, ट्रीज से, लीव्स से, ब्रांचेस से, और अदर प्लांट्स थे जो गार्डन के अंदर मौजूद थे, एग्जिस्ट थे, वहाँ से ये चीज़ें उसने सुनी थी. तो देखा आप लोगों ने कैसे उसने झांक के देखा है कि ये सारी आवाज़ें किसकी कम्युनिकेशन थी. ये कम्युनिकेशन थी प्लांट्स की, ट्रीज की, लीव्स की, ब्रांचेस की, जो दूसरे प्लांट्स थे उनकी. नेक्स्ट, I was taken aback when I realized this and wondered how on earth I was able to hear and feel this. मैं इसको सुन के दंग रह गई. टेकन अबैक होता दंग रहना. और मैंने ये रियलाइज किया कि अर्थ के ऊपर कितनी वंडर्ड चीज़ें होती, किस रात में आई, कितनी सरप्राइज वाली चीज़ें हैं अर्थ के ऊपर. आई वॉज एबल टू हियर, मैं उसे सुनने में सक्षम थी, एंड फील, और मैंने उसे फील भी किया. एट वन पॉइंट आई वॉन्टेड टू रन इंडोर्स एंड अवोक माई हस्बैंड टू एक्सपीरियंस दिस. मैं इसी क्षण कहाँ पे जाना, वॉन्टेड टू रन इंडोर्स यानी भाग के अंदर जाना चाहती थी, एंड अवोक माई हस्बैंड, और अपने हस्बैंड को जगाना चाहती थी, टू एक्सपीरियंस दिस, इस एक्सपीरियंस को लेने के लिए. बट डिसाइडेड टू रिमेन, और लेकिन मैंने डिसाइड किया कि मैं वहीं रहूँगी. वेयर आई वॉज लेफ्ट, देखो यहाँ पे इसने लेस नहीं होता है, यहाँ पे पब्लिश करते समय इनसे मिस्टेक हो गई, यहाँ पे हमें लेफ्ट करना है. तो वेयर आई वॉज लेफ्ट ऑन माई रिटर्न, मेरे छोड़ने से पहले ही द साउंड्स हैड डिसअपियर, मैं वहाँ से उठ के आती उससे पहले ही वो साउंड थी वो डिसअपियर हो गई थी, गायब हो गई थी. आई सेट एमडिस्ट ऑल ऑफ हिज, यानी मैं जो वहाँ पे उन सब साउंड के बीच, उन सब कम्युनिकेशन के बीच, उन सब के बीच जो मैं बैठी थी, वेरी इंटीग्रेटेड, और ऐसा लग रहा था मानो कोई साजिश कर रहा हो, हर बार ये साजिश कर रहा हो. साजिश किसकी, उनके बीच में कम्युनिकेशन की. और कम्युनिकेशन किस किस के बीच हो रहा था, जो ट्रीज हैं, प्लांट्स हैं, लीव्स हैं, ब्रांचेस हैं, एंड अदर जो प्लांट्स हैं इन द गार्डन, उन सब के बीच. तो ऐसा लग रहा था मानो प्रकृति है, नेचर है, आपस में ही इंटीग्रेट होकर रही हो या साजिश कर रही हो. एज द सन अपीयर्ड ओवर द होरिजन एंड द एटमॉस्फियर बिकेम वार्मर, और अभी तक जो सन था वो अपीयर हो चुका था, आ चुका था वो ऊपर अपने क्षितिज, अपनी किरणों के साथ, अपने रे के साथ, और जो एटमॉस्फेयर था, जो आसपास का वातावरण था, वो वार्मर हो गया था, गर्म हो गया था. आई वॉज अवेयर द साउंड स्लोवली सबसिडेड until they had disappear altogether, और मैंने अब मैं जागी कि जो साउंड थी, जो मेरे आसपास साउंड आ रही थी, उस धीरे धीरे कम हो गई थी, अब नहीं आ रही थी. और एक बार तो until they had disappear altogether, और फिर अब वो एक साथ बिल्कुल ही डिसअपेयर हो गई थी, गायब हो गई थी. मंथ लेटर, एक महीने के बाद, मंथ लेटर, महीनों के बाद, आई वॉज सीटेड इन आवर सिटिंग रूम विद द टीवी सेट ऑन बट रीडिंग ए बुक. मैं अपने सिटिंग रूम में बैठी हुई थी और टीवी चल रहा था, लेकिन मैं बुक पढ़ रही थी. रीडिंग ए बुक, यानी टीवी चल रहा था, सिटिंग रूम में बैठी हुई थी, लेकिन पढ़ बुक रही थी. व्हेन आई बिकेम अवेयर ऑफ ए फेमिलियर साउंड कमिंग फ्रॉम द टीवी सेट, तो ऐसे ही जानी पहचानी आवाज़
जिसको मैंने देखा वो साउंड कहाँ से आ रही थी, टीवी से आ रही थी, उस टीवी सेट से आ रही थी, वो फेमिलियर आवाज, वो परिचित आवाज, साउंड। आई लुक्ड अप एंड लिसन टू व्हाट वाज बीइंग सेड इन द डॉक्यूमेंट्री। तो मैंने ऊपर हो झांक के देखा और मैंने सुना कि ये आवाज डॉक्यूमेंट्री की में से थी। द commentator said they had used very sensitive equipment in an attempt to pick up sounds made by plants, and that familiar sound on the TV set was the sound that I had heard that morning in my garden, except what I experienced was more intense. उसने वहाँ पे जो कम्युनिकेटर था जो वहाँ पे बता रहा था उस डॉक्यूमेंट्री के बारे में, उसने कहा, उसने इसको सेंसिटिव किया, उसने ये आवाज़ सुनाई कि अपने इक्विपमेंट से, उसके जो उपकरण होते हैं उससे उसने अटेम्प्ट किया था इस आवाज़ को, और तो उसे पता चला कि ये आवाज़ किससे आ रही थी, प्लांट्स के द्वारा थी। यानी ये साउंड किसकी थी, प्लांट्स की थी, ट्रीज की थी। एंड दैट फेमिलियर साउंड, क्योंकि यही परिचित आवाज़ फेमिलियर है जिसे हम पहले परिचित हो जाते हैं, ये साउंड उसने टीवी सेट पे सुनी थी। एंड और फिर उसने ये सुना कि यही आवाज़ उसने कहाँ सुनी थी, उस मॉर्निंग को जब वो गार्डन में थी, इन माय गार्डन, जब मेरे गार्डन में थी, ये फेमिलियर साउंड मैं सुन चुकी थी। एक्सेप्ट, इसके सिवा वोट एक्सपीरियंस, तो ये एक्सपीरियंस मैं ले चुकी थी। वॉज मोर इंटेंस, बहुत फास्ट, बहुत रैपिडली, इंटेंस होता है बहुत तेज़ी से, यानी इसने इस एक्सपीरियंस को बहुत तेज़ी से फील किया था, बहुत तेज़ी से उसने महसूस किया था। इसी के साथ हमारा चैप्टर नंबर 14 है वो फिनिश होता है। और किसी ने लाइक के बटन को नहीं प्रेस किया है तो वो दबा दो। और किसी को कोई भी किसी भी तरह की कोई भी अगर आप कहना चाहते हो, कमेंट करना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में जाके कर सकते हो। और एक बात और, मैंने अभी रिसेंटली जो भी मैं आपके क्वेश्चन आंसर डालती हूँ वो PDF के थ्रू डालती हूँ। तो PDF में पता है जिसने चैप्टर अगर अच्छे से रीड किया है तो उसे फिर इस तरह से मतलब समझा के डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, तो क्योंकि वो तो क्वेश्चन आंसर करता है, तो क्वेश्चन आंसर मैं PDF के थ्रू डालती हूँ। तो आप एक बार इसको चेक करना, बताना कैसा लगता है आपको, वो ठीक लगता है तो मैं इसी तरह से एज यूजुअल डालती रहूँगी। ओके गाइज, बाय बाय।